نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ استسقى موسى لقومه فقل نضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه اثنتا عشرة عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم صلاة دائما أبدا الله رب محمد صلى عليه وسلم نحن عباد محمد صلى عليه وسلم اللہ کی سرتابہ قدم شان ہے یہ انسان نہیں انسان وہ انسان ہے یہ قرآن تو ایمان بتاتا ہے انہیں ایمان یہ کہتا ہے میری جان ہے یہ الحمدللہ پچھلے ہفتے یہ بیان کیا گیا کہ اللہ رب العزت نے بنی اسرائیل کو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے توسل سے یہ حکم فرمایا کہ وہ مقام جہاں تمہیں جانے کا حکم تھا اور جس قوم سے تمہیں جنگ کرنے کا حکم تھا وہ لوگ جو وہاں رہتے تھے اور جن سے ڈر کر کے تم نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے بے ادبی کی تھی اب وہاں تمہیں جنگ کی بھی ضرورت نہیں ہے بغیر جنگ کیے وہ لوگ ایریا اور علاقہ خالی کر کے چلے گئے حالانکہ وہ لوگ کسی سے ڈرنے والے نہیں تھے بہت ہی جنگ جو بڑے بہادر قسم کے لوگ تھے مگر اللہ رب العزت نے اپنے فضل سے ان کے دلوں میں رعب ڈال دیا رعب سمجھتے ہیں کس کو بولتے ہیں ہاں ڈر ہی اس کی طرح ہوتا ہے مگر رعب جو ایک ایسی چیز ہے جس کو دیکھنے کے بعد آدمی کچھ بولنے کی کچھ کرنے کی ہمت نہ کر سکے بہت سے لوگ کسی کے خلاف کچھ بولتے رہتے ہیں لیکن اگر وہ سامنے آ جائے تو بولتی بند ہو جاتی ہے تو یہ تو کسی اور وجہ سے بھی ہو سکتا ہے کہ یار یہ آدمی ایسا ہے کہیں ایسا نہ ہو کہ ماننے پیٹنے لگے جیسے اللہ کے ولیوں کی شان علماء باعمل کی شان کہ لوگ جب ان کی بارگاہ میں حاضر ہوتے تو بولنے کی ہمت نہ کرتی دیکھتے اور دل جگر گردہ سب بالکل ایسا رعب چھا جاتا کہ ایسا لگتا کہ یہ جو ہے ایک چہرے پر ایسی نورانیت ایسی روحانیت ہے تو بڑے سادہ نہ کوئی منسٹر ہیں نہ کوئی ایسا معاملہ ہے مگر اس کے باوجود چہرے میں اللہ کی طرف سے تقوی والوں کے چہروں پر اللہ تعالیٰ رعب ڈال دیتا ہے چونکہ حضرت موسیٰ علیہ السلام ساتھ میں تھے اس بنی اسرائیل کی لشکر کے ساتھ حضرت موسیٰ علیہ السلام تھے ظاہر سی بات ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا رعب جلوہ اللہ نے اس کی برکت سے ان لوگوں کو یہ شان عطا فرمائی بنی اسرائیل کو کہ ان لوگوں کا رعب اللہ نے قوم جبارین کے دلوں میں ڈال دیا حالانکہ وہ ان سے زبردست لوگ تھے مگر اللہ تعالیٰ نے ان کا رعب ان کے دلوں میں ڈال دیا اور وہ لوگ بغیر لڑے بھیڑے بستی خالی کر کے چلے گئے اب اللہ نے فرمایا کہ جاؤ بستی خالی ہو چکی ہے اب جا کر کے وہاں رہو کچھ نہیں کرنا ہے دو چیز کرنا کیا تھا سجدہ کرتے ہوئے داخل ہو جاؤ اور مغفرت کی دعا کرتے داخل ہو جاؤ مگر وہ اتنی سرکش قوم تھی کہ انہوں نے دونوں کو بدل ڈالا الٹا سیدھا بولتے ہوئے گئے الٹے سیدھے انداز میں گئے اللہ تبارک و تعالی ان کی اس حرکت سے ناراض ہوا اور
अल्लाह ने फरमाया कि उन्होंने फबद्दल लज़ीना ज़ालमू क़ौला, तो ज़ालिमों ने और बात बदल दी जो फरमाई गई थी उसके सिवा। फ़अंज़ल लज़ीना ज़ालमू रिज़्ज़ा मिन अस्समाई बिमा कानू यफ़्सुकून, तो हमने आसमान से उन पर अज़ाब उतारा बदला उनकी बेहुक्मी का, उनकी सरकशी का बदला अल्लाह ने फिर उन पर अजाब नाजिल किया। अब जो अगली आयत है वह इज़्तस्क़ा मूसा लिक़ौमी, और जब मूसा ने अपनी कौम के लिए पानी मांगा, वह इज़्तस्क़ा मूसा लिक़ौमी, और जब मूसा ने अपनी कौम के लिए पानी मांगा किससे, तो मूसा अलैहिस्सलाम से भी किसी ने मांगा होगा, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से भी तो उन कौम ने सवाल किया होगा ना, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से पानी उनकी कौम ने मांगा। मालूम हुआ कि नबियों से मांगना, नबियों से मांगना, महबूबान खुदा से मांगना, अल्लाह के बरगुजीदा और नेक बंदों से मांगना, ये बहुत पुराना अमल है। आज के वहावियों को हजम नहीं हो रहा है, ये अपनी जगह पर है मगर है बहुत पुराना अमल। ये आज का अमल नहीं है कि बरेलवियों ने इसे शुरू किया। अब बनी इसराइल ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से पानी मांगा, क्या बनी इसराइल को नहीं मालूम था कि मूसा अलैहिस्सलाम को भी पानी देने वाला अल्लाह है? डायरेक्ट कहते मौला पानी दे दे, डायरेक्ट बोलते मौला पानी दे दे, नबी तो साथ में है ही, पानी दे दे, ये दे दे, वो दे दे, मगर वो क्या किससे सवाल करते हैं पहले, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से। वो जाहिर सी बात है हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के साथ जो लोग थे ये हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को मानने वाले मोमिन मुसलमान थे, क्योंकि कुफार व मुशरिकीन जो थे वो तो सब डुबा करके खत्म कर दिए गए थे, आपको मानने वाले थे ना ये। इन्होंने मांगा और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने उससे इनकार, ये नहीं कहा आपने हाजा शिर्क, ये तो शिर्क है, जो मांगना है अल्लाह से मांगो। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने ये तो कहा नहीं कि 14वीं सदी में अशरफ अली थानवी आएगा वो कहेगा जो मांगना है अल्लाह से मांगो, इसलिए हम पहले से कह दे रहे हैं जो मांगना है अल्लाह से मांगो, हमसे ना मांगो, हम कहा देंगे, हम तो मोहताज हैं, हम तो फकीर हैं, हम तो कुछ नहीं जानते, हम तो कुछ है ही नहीं हमारे पास। ये हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने कौम ने मांगा, आपने उनकी फरियाद को सुना और फिर आपने अपने रब की बारगाह में अर्जी लगा दी। वह इज़्तस्क़ा मूसा लिक़ौमी, और जब मूसा ने अपनी कौम के लिए पानी मांगा, कौम ने कहा था पानी के लिए, समझे ना, ये मकाम तीह की बात है, कहाँ की बात है, ये मकाम तीह जहां पर 40 साल तक के लिए वो लोग पानी की तंगी की वजह से उन्होंने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से सवाल किया था। अल्लाह ने फरमाया फकुल नद्रिब बिअसाकल हजर, हमने कहा इस पत्थर पर अपना आसा मारो, इस पत्थर पर अपना आसा मारो, आसा कहते हैं डंडा को, छड़ी को जो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के हाथ में थी। कहाँ से आया ये? जन्नत से आया, वो जो लकड़ी हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के हाथ में थी कहाँ से आई? जन्नत से। कौन लाया? जन्नत से आया कौन? जन्नत से कौन आया? जन्नत से हजरत आदम अलैहिस्सलाम दुनिया में आए थे ना, दुनिया जन्नती सामान भी कुछ लेकर के आए थे, जन्नती सामान भी कुछ लेकर के आए थे, उसमें ये आसा भी था, इसमें दो ऐसे कनखे फूटे थे जैसे बाकायदे अपन जैसे किसी में बेल्डिंग करते थे साइड, तो आप उसको लेकर के चलते, जब कभी आपको जो है तो लेटना होता तो आप जो है तो उसको गाड़ देते और उन्हीं कनखों के बीच में अपना गर्दन मुबारक रख करके आप आराम करने लगते, सो जाते आप जब तक रब चाहता, और फिर उन्हीं से उसी आशा से आप चाहे जितना ऊंचा पेड़ हो
आप अपनी बकरियों के लिए पत्ते तोड़ते। 10 साल रहे ना आप मदियन में हजरत शोएब अलैहिस्सलाम के पास जो आपके ससुर हैं, कितने साल आप रहे वहां? 10 साल। वाकया आगे आएगा, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने फिरौनी आपकी कौम का एक आदमी और फिरौन की कौम का एक आदमी लड़ रहे थे। आपकी कौम वाले ने आपको पुकारा, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को जब पुकारा तो आप गए तो आपने पूछा पाचा क्यों लड़ रहे हो वगैरह वगैरह, तो पता ये चला कि फिरौनी जो है वो गलत कर रहा है, फिरौनी गलत कर रहा है। तो उसने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने छुड़ाया, जब नहीं माना तो आपने एक घूसा उसको दे दिया जिससे वो मर ही गया, मर गया वो एक ही घूसे में वो मर गया। समझ में आया? अब दूसरे तीसरे दिन फिर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम जब वहां से गुजरे तो देखा कि वही आपकी कौम का आदमी दूसरे से लड़ रहा है, एक तो मर गया फिरौनी, मगर वो जो आपका था आपकी कौम से था वो दूसरे से फिर लड़ रहा था दूसरे तीसरे दिन। तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम समझ गए कि यार ये भी गड़बड़ है कुछ ना कुछ, कल उससे लड़ रहा था आज इससे लड़ रहा है। आप उसके पास पहुंचे उसको छुड़ाने के लिए, अभी तक पता नहीं था कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने घूसा में उसका काम कर दिया था, किसी को ये राज था, सिर्फ वही आदमी जानता था, किसी ने बताया नहीं। मगर अब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम आगे बढ़े उसकी तरफ कि इसको जरा हटाऊं और डांटूं इसको, रोज रोज लड़ता है। तो ये अपना आदमी जो था ये डर गया, सोचा कि यार ऐसा ना हो कि मेरे को भी कहा घूसा दे दें आज। समझ में आया? इधर थोड़ा इधर खोकस को तुम ध्यान से सुनते, जरा फेस टू फेस होना चाहिए ना। उसको लगा कि कहीं ऐसा ना हो कि एक आध घूसा ये मेरे को दे दें, क्योंकि मैं कल भी लड़ रहा था और आज भी लड़ रहा हूं। तो उसने दूर से देखा, कहे मूसा क्या मुझे कत्ल करोगे जैसे कल उसको कर दिया था? राज खुल गया, मोहल्ले में चर्चा तो थी, वो मर गया मरा कैसे? अब इसने बोला तो सबको पता चल गया। तब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को गिरफ्तार करने के लिए, पकड़ने के लिए लश्करी लोग आगे बढ़े तो आपके चाहने मानने वाले में से किसी ने कहा कि आप यहाँ से निकल जाइए, क्योंकि ये लोग ऐसा हरकत। फिर आप अल्लाह ने वो जरिया बनाया, फिर आप वहाँ से चले तो कहाँ पहुँच गए? मदियन हजरत शुएब अलैहिस्सलाम की बारगाह में। और सारा वाकया आपने बताया, आपने कहा फिक्र न करो अब यहीं पर रहो। अब वो वहां पर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के पास रहे 10 साल तक, कितना 10 साल। और इस मुद्दत में हजरत मूसा अलैहिस्सलाम जो है क्या करते रहे? उनकी बकरियां चराते रहे। हजरत शुएब अलैहिस्सलाम के यहां बहुत बकरियां थी, बहुत बकरी थी आपके पास। हजरत शुएब अलैहिस्सलाम के हजरत मूसा अलैहिस्सलाम बकरी चराते रहे और दिन भर बकरी चराया अपना, तो उसी में वो असा से आप बकरियों को ये पत्ती भी तोड़ते और जब लेट डाउन होता गाड़ देते बढ़िया उसी पे टेक लगा के उसको सो जाते। वही असा था कि जब दुश्मन से मुकाबला हुआ और आपने उसको फेंका, दुश्मन जादू दिखा रहे थे, हजारों लाखों की तादाद में दुश्मन ने सांप बना करके उड़ा दिए पूरे आसमान में। जब मैदान में मुकाबला हो रहा था तो दुश्मन जो जादू करते हैं उन्होंने हजारों लाखों की तादाद में सांप बना करके बिल्कुल उड़ा दिए, सांप फुसकार रहे थे पूरे फिजा में, सांप ही सांप थे और एक दूसरे को लपकने की कोशिश कर रहे थे। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम थे वहीं पर। फिर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने क्या किया था? अपना वही आसा अल्लाह के हुक्म से आपने उसको डाल दिया, जमीन में डाल दिया। जब जमीन में डाला तो वो आसा जो है बहुत ही भयानक किस्म का अजदहा बन गया, बहुत भयानक किस्म का अजदहा। और जो उसने मुंह फाड़ा तो चंबुक की तरह सबने सांपों को खींच खींच के सब उसने खा लिया, सांप खा गया, एक भी सांप का नामो निशान नहीं, पूरे सांप खत्म। और सब लोग उसको आशा को देखकर, उसको यानी अजहा को देख करके सब लोगों की हालत खराब, क्या बादशाह क्या राजा क्या प्रजा सबकी हालत खराब। वो सांप था कि देखने के काबिल था, पूरा एरिया साफ कर दिया उसने। फिर आपने उसको पकड़ा छड़ी की तरह, आपने उसको फिर उसको पकड़ा, जैसे पकड़ा तो आपके हाथ में फिर क्या बन गया? वो छड़ी बन गई। जो जन्नती ऐसा था, हजरत आदम अलैहिस्सलाम लाए थे इसको,
हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से हज़रत शीसा अलैहिस्सलाम, शीसा अलैहिस्सलाम की बात होता हुआ ये हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम तक पहुँचा। जब शुएब अलैहिस्सलाम ने ये जिम्मेदारी दी बकरियाँ चराने वाली ना, तो कहा कि इसको रखो ये काम आएगा, इसे ये काम करना। वो आप उसी से बड़े ऊंचे ऊंचे पेड़ से पत्ती तोड़ लेते, ऐसा कितना बहुत लंबा थोड़ी था, बांस के जैसे थोड़ी होता वो, कोई लेके चलता जो हाथ में, मगर वो अल्लाह के फजल से उससे जो है तो, और आप उससे जो है तो पत्तियां भी झाड़ते और तकिया भी लगाते, आराम भी करते और इससे कई काम करते। आप जब रात में अंधेरे में आप चलते तो उसमें जो दो कनखे फूटे थे ना, वो ट्यूबलाइट की तरह जलने लगते। जन्नती चीज है ना यार, है ना। वो आसा हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के हाथ में था, अल्लाह ने फरमाया फकुल नद्रिब बिआसा कल हजर, हमने कहा उस पत्थर पर अपना आसा मारो। एक खास पत्थर था, इस पर अलग अलग तफसीरें हैं, किसी ने कहा वो पत्थर कौन सा था, किसी ने कहा जन्नत से पत्थर भी, एक जन्नत से आया था हजरत आदम अलैहिस्सलाम, जन्नत से पत्थर भी लाए थे, वो पत्थर हजरत शुएब अलैहिस्सलाम तक पहुंचा था, और हजरत शुएब अलैहिस्सलाम ने जब आसा दिया तो पत्थर भी, यानी जन्नती जितनी चीज़ें आपके पास थी वो हजरत शुएब अलैहिस्सलाम ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को दे दी थी बाद, और आप दामाद भी बने थे ना उनके। तो कुछ मुफस्सरीन ने, बुजुर्गों ने कहा कि नहीं आम पत्थर था, कोई भी पत्थर था, जन्नती पत्थर आम पत्थर था, मगर बड़ी चट्टान, बड़ी चट्टान थी वो, अल्लाह का हुक्म मारो इस पर, आपने उसी असा को ले जाकर के उस पर मारा। एक मरतबा आपने मारा तो उसमें से बताते हैं, रिवायत में मिलता है कि औरत की छाती की तरह उसमें से एक पिस्तान जाहिर हुआ, कैसे चट्टान से, उससे पानी रसना शुरू हुआ धीरे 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 धीरे, और देखते देखते उससे बेहतरीन धारा बहने लगा। फिर आपने दूसरी जगह उसको मारा, फिर उसी इसी तरह जाहिर हुआ और उससे भी पानी निकलना शुरू हुआ, धीरे धीरे उसमें से 12 चोटें आपने मारी पत्थर में, कितने मरतबा 12 मरतबा मारा, जिससे 12 नहरें उससे 12 चश्मे निकल गए। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि इस चट्टान से 12 धारे निकले हैं, आपने फरमाया कि अब तुम लोग जो है अपने 12 अपने अपने कबीले, 12 कबीले में तकसीम थे पूरी कौम आपकी, अपने अपने कबीले में एक कुआं, एक गड्ढा टाइप का खोद लो और उस धारे से उसका कनेक्शन कर दो, नाली टाइप की बना दो, वो पानी सिर्फ तुम्हारे ही गड्ढे में आएगा और वो चाहे जैसे तुम चाहे जितना उसको इस्तेमाल करो वो कम नहीं होगा, मतलब तुम्हारे इस्तेमाल के लिए। वो इसी तरीके से लोगों ने अपने अपने एतबार से 12 नालियां बनाई, 12 गड्ढे बनाए, यूँ समझो कुआं टाइप का बना लिया, और वो पानी उससे बह बह करके उसमें जाता और लोग उससे अपना पूरा काम करते, नहाना धोना कपड़ा बर्तन जो भी था सब उसी से काम होता। बे आबो दाना जो मैदान था बिल्कुल चटियल मैदान, उसमें अल्लाह ताला ने पानी का इस तरीके से इंतजाम फरमाया, ये हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का मौजिज़ा था। फकुल नद्रिब बिआसा कल हजर फन फजरत मिन हुस्नता अशरता अईना, फौरन उसमें से 12 चश्मे बह निकले, कितने 12 चश्मे, उस पत्थर से 12 चश्मे बह निकले। कद अलिमा कुल उनासिम मशरबहुम, हर गिरोह ने अपना घाट पहचान लिया, हर गिरोह ने अपना घाट पहचान लिया। 12 लोग थे, 12 गिरोह बनाए गए थे उसमें, 12 थे, हर गिरोह ने अपना घाट पहचान लिया। अल्लाह ने फरमाया कुलू खाओ वशरबू और पियो मिर रिस्कल्ला, अल्लाह का खुदा का दिया, यानी अल्लाह ने जो तुम्हें दिया है इससे खाओ और पियो। पानी भी बड़ा अच्छा था, वो खाने में भी, मतलब कपड़े लत्ते धोने में तो अपनी जगह पर है, पीने में भी बड़ा लाजवाब, क्योंकि अल्लाह की तरफ से एक नबी के जरिए मौजज़ा जाहिर हुआ ना। वो दुनिया में कुछ पानी बड़े कीमती होते हैं, पानी तो सभी कीमती है, है ना, कीमती है पानी, कैसे कीमती है भाई, कीमती तो सोना है ना, पानी कहाँ से कीमती हो गया।
किसको किसको मालूम है कीमती, हाथ उठा जरा। अच्छा कीमती है, अच्छा ठीक है, चलिए मालूम तो है कम से कम कीमती चीज की हिफाजत करते हैं ना, पता भी नहीं है कि सोना कहाँ रखा है, चोर ढूंढ ढूंढ के परेशान हो जाए, मगर अम्मा ने ऐसा लुका के रखा है कि मिलने को तैयार, उसके चक्कर में वो कपड़ा फेंकता है तो अलमारी पलटाता है, तो कहीं कुछ फेंकता है, कहीं आटे की जो है तो क्या नाम से ड्रम फेंकता है, ढूंढता क्या है वो, क्या ढूंढता, क्या समझ में आ रहा ना, कहाँ ढूंढता, सोना ढूंढता है। इतनी हिफाजत सोना चांदी से भी ज्यादा कीमती पानी है, मगर अफसोस उसकी हिफाजत बाप का समझाए आदमी, बहने दो किसका कहा जा रहा है, कुछ नहीं जा रहा है, नगर निगम वाले नहीं हिसाब लेंगे, नहीं लेंगे, उनको क्या लेना देना, मगर जिस रब ने दिया है वो उसका हिसाब देगा। अपने घरों में बोलो अम्मी लोगों से, बहन लोगों से, समझ में आया, एक नट नहीं खरीदा जाता हमसे, 10 रुपए का नड्डी खरीदा जाता, एक तो उसमें जो है तो टोटी नहीं लगवाई जाती, आ रहा है घंटों पे 15-20 मिनट बह गया, मोहतरमा भी सोई रही है, फिर उठेंगी, फिर भरेंगी, फिर बहाएंगी, ला हौला वला कुव्वत इल्ला बिल्ला। जब मानते हैं हम कि सबसे कीमती है तो हमें इसकी हिफाजत भी करना चाहिए, यकीनन कीमती है, पानी अल्लाह की अजीम नेमत है, नहीं मिलता है तब पूछो कि कैसा लगता है, फिर कहाँ डब्बा ले लेके भगते, फिर शर्म नहीं आती भाईजान को, वकील साहब को, डॉक्टर साहब को, फलाने साहब को, ढगाने साहब को, फिर शर्म नहीं आती, लुंगी चढ़ी हुई है और डब्बा लेके दौड़ लगा रहे हैं, और टंकी आ गई तो लुगाइयों के बीच में घुस करके लड़ रहे हैं, क्या है ये। पानी की कीमत समझना चाहिए, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने पानी को बड़ा कीमती चीज़ बना करके हमें दिया है, अल्लाह ताला इसकी हिफाजत की तौफीक अता फरमाए, जितनी ज़रूरत हो उतना इस्तेमाल करो, वजू बनाना है तब भी, ऐसा थोड़ी है कि अरे वजू तो बना रहे हैं आप, कहा उसमें कहा हिसाब किताब, वजू ही तो बना रहे हैं, कहा अच्छे से ना धोएं, कहा धो लो अच्छे से, धो लो जितना धोना है, अल्लाह के यहाँ पूरा हिसाब किताब मुकर्रर है, तुम्हारे हिसाब से नहीं वजू बनाएगा कि एक बाल्टी में वजू बनाओगे, अल्लाह के यहाँ मुकर्रर है सब, कितना पानी ज़्यादा बहाया ना कोई कुछ नहीं बोलेगा, वहाँ समझ में आ जाएगा, खोल दिया नल खोल दिए मस्जिद का, ना खोल ना कहीं साफ कर रहा बेचारा है, हाँ मंजन हो रहा घिस रहा है, नल खोला है, बाप का है तुम्हारे नल, किसने दिया पानी, कैसे पानी बहाते हो, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, बोल दो तो सलाम दुआ बंद करते बाजू वाले आदमी से, कहा तुम्हारा पानी है, कहा तुम्हारा कहा जा रहा है इसमें, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। हमारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इसकी बड़ी तालीम अता फरमाई है, नदी के किनारे भी वजू बना रहे, नदी के किनारे भी जहाँ पानी भरना नहीं है, नाप तौल नहीं है, वहाँ भी तुम्हें ज़रूरत के तौर पर ही पानी इस्तेमाल करने का हुक्म है, नदी में जो नदी बह रही है ना रोक ना थाम, मगर वहाँ भी उतना ही पानी इस्तेमाल करो जितना तुम्हें ज़रूरत है, अल्लाह ताला इसकी तौफीक रफ़ीक अता फरमाए, बड़ी पानी बड़ी कीमती चीज़ है, बास पानी बड़े मुतबर्रक होते हैं, दुनिया में सबसे ए ग्रेड का पानी कौन सा है, हाँ अरे वाह भाई, अच्छा हुआ आप लोगों ने बता दिया यार, पता नहीं था अभी तक, उलमाए किराम लिखते हैं सबसे कीमती पानी आबे जमजम नहीं, सबसे कीमती पानी वो है जो मेरे मुस्तफ़ा के दस्ते मुबारक से जाहिर हुआ था, सुभान अल्लाह, एक मकाम पर अल्लाह के रसूल सलाम के सहाबा ने अर्ज किया या रसूल अल्लाह पानी नहीं है, उन्होंने फरमाया अच्छा देखो थोड़ा बोड़ा किसी के पास पानी लाओ इंतजाम करो, थोड़ा सा पानी था किसी के पास लाया गया, हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने बर्तन में उस पानी को डाल दिया, पानी बिल्कुल बराए नाम, उसके बाद मेरे मुस्तफ़ा ने अपना दस्ते मुबारक अपना हाथ उस बर्तन में रख दिया, सुभान अल्लाह, अपना हाथ उस बर्तन में रख दिया, और उसके बाद फरमाया बर्तन को थोड़ा सा टेपर कर दिया, फरमाया लाओ अपने अपने बर्तन ले लाओ पानी भरते चले जाओ, सुभान अल्लाह, 1500 सहाबा थे, कितने 1500 सहाबा इकराम थे, सबने नहाया धोया कपड़ा धोया
अपने जानवरों को नहलाया, अपने जानवरों को पानी पिलाया, पानी भर लिया, सब कुछ कर लिया, पानी कम होने का नाम, जैसा जारी था पानी वैसे ही जारी है। सुभान अल्लाह। उलमा कहते हैं ये पानी सबसे अफजल है, सुभान अल्लाह, इसलिए कि दस्ते मुस्तफ़ा से जाहिर हुआ। सुभान अल्लाह। आला हज़रत कहते हैं उंगलियां हैं फैज पर, उंगलियां हैं फैज पर, टूटे हैं प्यासे झूम कर। सुभान अल्लाह। उंगलियां हैं फैज पर, टूटे हैं प्यासे झूम कर, नदियां पंज आब रहमत की है जारी। वाह वाह सुभान अल्लाह। नदियां पंज आब रहमत की है जारी, पंजाब नहीं, पंज आब, पंज माने पांच, आब माने पानी, पंज आप यानी पांच पानी के चश्मे, हुजूर की हर उंगली से एक एक चश्मा जारी था। सुभान अल्लाह। बिल्कुल साफ समझ में आ रहा था, एक चश्मा यहां से बह रहा है, एक चश्मा यहां से बह रहा है, झिर जिसको बोलते हैं अपन लोग, एक चश्मा यहां से बह रहा, पांचों उंगलियों से पानी के चश्मे जारी थे, और वो पानी बर्तन के जरिए सहाबा अपने अपने बर्तन में भर रहे थे। पूछा गया कितने थे, कहा 1500 थे। फिर उन्हीं साहबियों ने कहा 15 की क्या, अगर हम लाखों भी होते तब भी ये पानी सबके लिए काफी था। सुभान अल्लाह। उंगलियां हैं फैज पर, टूटे हैं प्यासे झूम कर, नदियां पंज आब रहमत की हैं जारी। वाह वाह। ये आला हजरत इमाम इश्क़ मोहब्बत का शेर है, और हकीकत भी यही है कि सबसे बड़ा कीमती पानी वही है जो मेरे मुस्तफ़ा के दस्ते मुबारक से निकला। फिर उसके बाद जमजम शरीफ है, और उसके बाद जो है तो वज़ू का बचा हुआ पानी है। ये पानी भी बड़ा मोतबर है, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के उससे ज़ाहिर हुआ वज़ू का पानी भी बड़ा मोतबर है, उसमें भी अल्लाह ने बड़ी बरकतें रखी है। कद अलिमा कुल्लु उनासिम मशरबहुम, हर गिरोह ने अपना घाट पहचान लिया। कुलु वशरबू मिन रिज़्क़िल्लाह, खाओ और पियो खुदा का दिया। वला तअसौ फिल अर्द मुफ़सिदीन, और ज़मीन में फसाद उठाते न फिरो, ज़मीन में फसाद उठाते न फिरो। दुरूद पाक पढ़ जरा अल्लाहु अकबर। चलिए आज पानी पर कुछ गुफ्तगू करते हैं, और आज यहीं पर इसको गुफ्तगू को पूरा करते हैं। आइंदा हफ्ता इंशाअल्लाह दूसरी आयत पर चर्चा होगी। पानी की दो किस्में हैं, एक है पानी माए मुतलक, एक है माए मुस्तामल, एक है माए मुतलक और एक है माए मुस्तामल। माउन मान होता पानी, मुतलक माने आम पानी, जैसे ये रखा है पानी है आम, ये माए मुतलक है, और एक होता है माए मुस्तामल, यूज़ किया हुआ पानी। वज़ू बनाया आपने, पानी गिरा, वो है माए मुस्तामल। कपड़ा खंगाला, बाल्टी में पानी रखा हुआ है, वगैरह वगैरह समझ लीजिए, जो पानी इस्तेमाल किया जाए उसे कहते हैं माए मुस्तामल, यानी इस्तेमाल किया हुआ पानी। माए मुतलक, इससे वज़ू गुसल सब जायज़ है, जैसे इसमें पानी है, वज़ू और गुसल सब इससे जायज़ है, इसलिए कि इसमें कुछ मामला ही नहीं है। अगर कोई कहता है कि नहीं इससे वज़ू जायज़ नहीं, इससे वज़ू जायज़ नहीं, तो आप क्या पूछेंगे भैया काय क्यों जायज़ नहीं, तो आपको बताना पड़ेगा ये फला चीज़ में इस्तेमाल हो चुका है या इसमें फला चीज़ मिली है। अगर आपने ये, आपके पास ये सब चीज़ें नहीं हैं, तो किसी भी पानी को आप बिला वजह कुछ भी नहीं सोच सकते। माए मुतलक है, उससे हर किस्म का इस्तेमाल जायज़ है, समझ रहे ना। जब कोई दलील ही नहीं है, ड्रम में पानी भरा है, कोई दलील है ही नहीं है कि ये गंदा है कुछ है ये है, तो आप अकल से दौड़ा करके ज़बरदस्ती सोच विचार करने की इजाज़त आपको नहीं है कि यार ये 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 का नहीं, ये सब की इजाज़त नहीं है। पता चला कि यार पानी ड्रम में भरा है, मुल्ला जी सोच ही रहे हैं, सोच सोच के नमाजी छोड़ दिए, का वजू बनाया, कहीं ऐसा ना हो, कहीं ऐसा ना हो, कहीं ऐसा ना हो,
कहीं ऐसा ना हो, होता ना ये यार पानी का मालूम कैसा है यार, अरे यार अपने तो बाद में पढ़ेंगे, ले नमाज। तो ये कहीं ऐसा ना हो, कहीं ऐसा ना हो, ये शैतानी वसवसा है, ये शैतानी वसवसा है। सौ की सीधी एक बात, जब आपके पास कोई दलील है ही नहीं है कि पानी गंदा है नापाक है, तो आपको कुछ भी सोचने की जरूरत नहीं। समझ में आ गया ना, कहीं पर भी वजू बनाना हो, अगर कोई ऐसा करीना मौजूद नहीं है, तो आप समझें कि आप ये समझें कि ये पानी बिल्कुल पाक है, वजू हो जाएगा, कोई हर्ज नहीं। और एक है माए मुस्तामल, माए मुस्तामल जो है नहाया धोया आपने और पानी इकट्ठा हो गया कहीं, वो भी माए मुस्तामल, पानी में कपड़े को खंगाला वो भी माए मुस्तामल। तो ये तो दिख रहा है, ये दिख रहा है कि ये माए मुस्तामल है, इस्तेमाल किया हुआ है, यूज किया हुआ है, ये तो समझ में आ रहा ना। मगर अगर कहीं कहीं ऐसा भी होता है कि वो दिखता नहीं है, वो दिखता नहीं है, अब नहाएंगे तो पानी गंदा समझ में आएगा थोड़ा बहुत, कपड़ा खंगालेंगे तो पानी गंदा समझ में आएगा ना। मगर माए मुस्तमल की एक सूरत और भी है, बिल्कुल फ्रेश पानी भरा हुआ है टफ टब में, पानी उसमें क्या नाम से बाल्टी में टंकी में, बगैर वजू किए हुए आदमी ने या बगैर हाथ धोए हुए आदमी ने, वजू भी नहीं है और हाथ भी नहीं धोया, और ले जाकर के उस टब में हाथ डाल दिया, निकाल लिया, देखने में पानी गंदा लगेगा क्या? मगर वो पानी भी माए मुस्तामल है, जो हुक्म कपड़ा धोले खंगाले वाले पानी का है वही हुक्म है। कितना भी साफ देखे, कितना भी साफ देखे, फिल्टर वाला पानी क्यों ना हो, इस तरीके से भी पानी नापाक हो जाता है। नापाक का मतलब माए मुस्तामल, इससे वजू नहीं हो सकता, इससे वजू नहीं कर सकते। अब आप ये भी नहीं कर सकते गंदा थोड़ी देख रहा है यार, नहीं, काम खत्म उसका। बगैर हाथ धोए हुए, जैसे मेरा वजू नहीं है, वजू तो नहीं है मेरा, मगर मैंने इतना हाथ धो लिया था पहले और उसके बाद उसमें डाला, वो पानी क्लियर है, माए मुस्तामल नहीं, माए मुस्तामल नहीं। हाथ धो करके हमने उसमें डाला ना, उसके बावजूद उस पानी से वजू बनाना जायज, गुस्ल नापाकी भी जायज। या फिर मैंने वजू कर लिया, जाहिर सी बात है वजू में सब कुछ हाथ वगैरह धुली गया, अब डाला तब भी वो पानी सही है, लेकिन मेरा वजू भी नहीं है, मैंने हाथ भी नहीं धोया, समझ रहे हैं ना बात को, ये रोजमर्रा के मसले हैं, ध्यान रखना इसको। हमारा वजू भी नहीं है, हमने हाथ भी नहीं धोया और किसी चीज में बर्तन में पानी डाल दिया, पानी हो के माए मुस्तामल। अब सुनो आप, एक पानी वो है जिसमें पेशाब का एक कतरा गिर गया मान लो, या शराब का एक कतरा गिर गया, वो नापाक है, वो क्या है नापाक, किसी लायक नहीं है, वो कपड़ा भी नहीं धो सकते उससे, बर्तन भी नहीं धो सकते उससे, हाँ लैट्रिन में डाल दो, घर के सामने छिड़काव करना है कर दो, समझ रहे हैं ना, मकान बन रहा है तो गारा बनाने में डाल दो, चलेगा, सिंचाई करना हो कर दो, चलेगा, लेकिन न कपड़े न बर्तन न बदन कहीं उसका यूज नहीं, क्योंकि वो स्पेशली तौर पर मालो नापाक है, वो नजिस पानी है। लेकिन ये जो पानी है माए मुस्तामल, ये वो पानी की तरह नहीं है, ये माए मुस्तामल है, यानी इसको कहते हैं अरबी में ये ताहिर है, गैर मुतहर है, यानी खुद तो पानी जो है पाक है, ये खुद ये पाक है, मगर इसमें पाक करने की सलाहियत नहीं है, ऐसा पाक है कि इसमें पाक करने की सलाहियत नहीं है। इससे आप कपड़े धो सकते हैं, कपड़े आप धो सकते हैं, बर्तन धो सकते हैं, नापाक कपड़ा भी उससे धो सकते हैं, नापाक कपड़ों को भी उससे पाक किया जा सकता है। हाँ, कोई आदमी नापाक है तो गुस्ले नापाकी उसको जो करना है, पाकी वाला गुस्ल, उस पानी से नहीं कर सकता।
हाँ पाक है, ठंडक के लिए नहाना चाहता है उस पानी से नहा सकता है, पाकी हासिल उससे नहीं होगी। गैर बुतहर यानी पाक करने की क्वालिटी उसके अंदर नहीं, पाक तो है वो, पाक है, ऐसा नहीं कि नजस होगा कि कपड़े में लग जाए तो कपड़ा भी ना पाक, ऐसा नहीं। ये दो क्वालिटी है, इसको बोलते हैं माए मुतलक आम पानी और एक है माए मुस्तामल। तो माए मुस्तामल वाला पानी में बड़ा ध्यान रखा करें आप लोग, घर में बाल्टी टब पानी जो भी भरा रहा है इसमें ध्यान रखा करें, बिंदास तरीके से किसी भी बाल्टी में हाथ वगैरह न डाल दें। हो सकता है आपने उसको माए मुस्तामल बना दिया, आपके घर के अफराद को नहीं मालूम, उसने वजू बना लिया, इसलिए इसमें एहतियात बरतने की ज़रूरत है। हमारा मशवरा तो ये है कि जिस बर्तन में वजू बनाना है उसमें इसके लिए थोड़ा पैसा खर्चा करें, एक टंकी खरीदें छोटी ही सही, जैसे ऊपर वो जो टंकी रखी हो तो बात ही अलग हो, बिल्कुल क्लियर है वो, लेकिन अगर वैसा नहीं कर पा रहे हैं तो एक छोटी सी टंकी खरीद के स्पेशल किसी जगह पर रखी जाए, है ना, और उसको जो है तो पानी भर कर उसको पैक कर दिया जाए, ढक्का ढक्कन जो, बस वजू बनाने के लिए काम हुआ है, बस वजू बनाने के वो काम आए, पानी ढका रहेगा, कोई झगड़ा वाला काम है ही नहीं, आप पानी भर कर लाए उसमें सीधा आपने पलटा दिया, उसमें कोई हर्ज नहीं। ये एहतियात बहुत ज़रूरी है, बाल्टी घर में भरी रखी है कुछ भी कोई भी गड़बड़ कर सकता है, इसलिए इस पर ज़रूरी है एहतियात बरता जाए। मसला है नमाज का, आया समझ में। अल्लाह ताला तबारक व ताला मसाइल शरईया पर अमल करने की तौफीक रफीक अता फरमाए और मसाइल की रोशनी में हमें ज़िंदगी गुजारने की तौफीक रफीक अता फरमाए। सबसे अच्छा पानी जो मेरे मुस्तफ़ा के दस्ते मुबारक से ज़ाहिर हुआ, फिर ज़ाब ज़मज़म, ज़मज़म तो खैर ज़मज़म ही है, अल्लाह का फ़ज़ल है, वो भी किसी नबी के कदमों से, वो भी हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम के कदमों से ज़ाहिर हुआ, सुभान अल्लाह। नबी के कदम से जो पानी ज़ाहिर हो जाए, जब उसकी शान ये है तो खुद नबी का आलम, खुद नबी का आलम क्या होगा, है ना। तो अल्लाह तबारक व ताला आला हज़रत इमाम इश्क व मोहब्बत फाजिल बरेलवी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के उसवा हसना को अपनाने की तौफीक अता फरमाए और उनके मसलक पर कायम रहने की तौफीक अता फरमाए। अस्तग़फिरुल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। अच्छा, इसमें एक मसला ये जहन में रखें, छोटा बच्चा है जो नाबालिग है, उसने अगर हाथ डाल दिया पानी में तो वो पानी माए मुस्तामल नहीं होगा। छोटा बच्चा, शरीयत का, शरीयत मुतहरा का करम तो देखो, सुभान अल्लाह, छोटे बच्चे सब बदमाशी करते रहते हैं मगर अल्लाह अकबर, अल्लाह का करम देखो, छोटा बच्चा अगर कर रहा है तो पानी माए मुस्तामल नहीं, जब तक कि ये ना मालूम हो आपको कि इसके हाथ में गंदगी लगी है। आपने देखा इसके हाथ में मतलब पेशाब पेशाब किया, लेटरिन किया, उसके बाद जो है तो बच्चे तो हैं, हाथ ही में लगा लिया, उसके बाद फिर पानी डाल दिया, तो सवाल ही पैदा नहीं होता, उसमें कोई पूछवा ही नहीं करेगा। लेकिन अगर ऐसा नहीं है तो आप बच्चे अगर पानी में हाथ डाल दें तो वो पानी माए मुस्तामल नहीं है, पानी उससे वजू जायज़ है। जवान बालिग लड़का का मामला ये है, अगर वो ये हरकत कर देगा तो पानी माए मुस्तामल हो जाएगा, ठीक है ना।